गाइस, आज जो भी मेरे को शूटिंग रेंज में जो भी रैंडम गन मिलेगा मैं उस गन को यूज करके खेलने वाला। तो चलो, पहला रैंडम बॉस राइफल है मेरे पास, फ्लेयर गन भी है, नाइफ भी है और सैचल भी है मेरे पास। तो बॉस राइफल, फ्लेयर सैचल। चलो अभी हम लोग 2v2 में चलते हैं, देखते हैं कि मैं इतना हार्ड मिशन कर पाऊंगा क्या नहीं। मेरे को तो नहीं लगता। ये प्रो खेलने वाला है मेरी तरह, अभी मेरी तरह प्रो खेलेगा ये माना। तो अभी यहाँ पर ये मार प्लीज मार दे यार, इतनी घटिया हार गए। 85 लेवल का बंदा है फिर भी इतना नुबड़ा, तू नुबड़ा है यार। मैं इससे भी मार सकता था ना, तो नहीं वो बंदा वहाँ गया, जाने नहीं है। पर डबल जंप करने की कोई गन है क्या? वाह, हार गया यार। इस बार तो गाइस मैं भी ऊपर चढ़ने का ट्राई करता हूँ, देखते हैं मेरे पास क्या। कुछ चढ़ने का कुछ है ही नहीं मेरे पास, का चढ़ूंगा मैं भाई। अबे भाई मैं दो पे मार अरे भाई अच्छी गन लेना, RPG लिया भाई डैमेज इधर कर देता हूँ। बम फटा पर इनके ऊपर नहीं, ये सब बटन दबाने से नहीं, ये दबाता है। दो तीन मार दिया, चलो फिर मैं भी आ जाऊंगा। और गाइस आ दिया भाई, वो है मेरे पास रिवॉल्वर है, कटार करता है, माउस भी है, करता है। हाँ बड़ा लक्स है। और क्या मिला? मेडिकेट नहीं है यार, वो लेंगे रिवॉल्वर, लेंगे बड़ा लक्स रैंडम सवार होना है। तो चलो क्या था भाई, वो उसके बाद क्या था, वो रिवॉल्वर, बैटल एक्स और क्या था, टू करते हैं, देखते इस बार क्या नहीं हुआ। हाँ मैं जा सकता हूँ वैसे ऊपर, नहीं मेरे पास वार होने ना चाहिए, बॉम्ब ही नहीं मेरे पास।
जो गन नहीं है ना उसको हम फिर से कर सकता है। ये तो एक शिट। ओ भाई ओ भाई वो उधर गई है। अरे मेरे दोस्त मत मर, ये साबित करना है यार प्रो। अरे यार तो कर दो। ओ ये लोग झूला झूला खेल रहे हैं। तुम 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 गाइस क्या प्लीज आरपीजी ले लेता हूँ ठीक है। प्लीज गाइस मैं एक बार आरपीजी ले रहा हूँ। एक बार शॉट बना देता हूँ। सिर्फ एक बार लूंगा गाइस, जरा सा नहीं एक बार आ गई यार। मैं मारने का पीछा बॉडी आई हमसे लड़ेगी हमसे। ये पूरे मैच में मैं शॉटगन यूज करने वाला हूँ बहुत है क्योंकि मैं कब से घटिया दे रहे मेरे को। मारता हूँ उसको। रुको रुको ओके छी क्या घटिया निशान है। लड़को गुड बॉय नाइस भाई। भाई मैं भी ले लूँगा क्या है। और गाइस सिलियो को मार के हमने बॉय। ये मेरे को भी की चाहिए भाई, मैं नहीं रुकने वाला, मेरे को की चाहिए। मैं तो स्नाइपर बाय करने वाला है। वो तो आरपी मार दो। अभी मैं लूंगा असॉल्ट राइफल उसकी ऐसी तैसी करने के लिए। ओके आई नो वेयर इज ही। मार दे दोस्त, कुछ तो कर तू भी। नहीं करते बैठो क्या। ओ ओ ओ सारा से भी रील्स नहीं खाई। अभी यहाँ से मैंने मार दिया भाई। इसके करीब से ही मार दिया इसको मैंने भाई। हम गाइस जीत रही है मैच। ओ लेट्स गो। ओके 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 तो खेलना पड़ेगा हमको, साबित करना है यार प्रो तो साबित करना है। इस पागल लड़की ने तो मैं भी अभी अपना पापो वाला कर लूंगा। पापो वाला बहुत हो गया इस पागल का। उबड़ी है लड़कों बच गए। दोस्त मर जा तू, कुछ मांगवा नहीं है दोस्त। दोस्त खेल ले गुड एंडिंग जीत गए। अब देखते हैं और एक बार स्नाइपर नहीं सॉरी वो भी एक बार लिया तो क्रॉस वो है शॉट
शॉट ही है, फिस्ट है। मेडिकेट नहीं यार, फिर से करो, फिर से करो। यहाँ पर वो करवा दो, शॉट फिस्ट रैंडम। क्या मिला भाई? ओके मोलोटो मिला, ठीक है। ये करते हैं 2v2। अगर प्रो गन्स मिलेगा जो भी मैप आएगा बस मैप में क्रॉसरोड वो से सबसे रेनबो आगे पागल। Are you serious man right now? Pro guys, pro यार। लड़की प्रो खेल, कबड्डी मत खेल बिल्कुल भी। ये आप प्रो पागल लड़की, ये आप ये मारा और ये गुड बॉय, गुड बॉय, गुड बॉय। हमको साबित करना है यार प्रो। ओके अच्छा आज यूज कर रहा है, लेट्स गो। गुड बॉय, गुड बॉय, गुड बॉय। और हम जीत गए, लेट्स गो। पुंगलिंगी बहुत प्रो खेल रहे गाइस हम लोग, मजा आ रहा है इस प्रो गेम खेलने में। कुत्ता उधर है, ये मारा उसको मैंने। अरे लड़के निकल यहाँ से, तू क्या है मालूम होता है। ओके आज भी लेट्स गो गाइस, लेट्स गो यारा। तो चलो यारा, मजा है। लड़को बच गए, ये लड़का दिमाग से पहले इंसान है। ओके मेरा मैं बचाओ गाइस, लेट्स गो गाइस। और देखो यहाँ पर गाइस मैं इसको ना इससे हाथ से मार देता, नहीं तो शॉट ही से। और इस पागल लड़की ने बहुत टैकल दिया। अच्छी है। अरे भाई निकल जाता, क्या निशाना है इन कुत्तों का। फिर मैं भी कुत्ता बन गया हूँ यहाँ पर। पागल लड़के निकल यहाँ से। और शिट बच गए। इसको निकल। ओ यार ये 75 मार देता। अब इन्होंने यहाँ से मैं मार दो। ए दोस्त आरपीजी ले, स्नाइपर ले, स्नाइपर। सब पागल जरा एक बंदा पागल चल रहा है। अच्छी बात है, चलने नहीं है मेरे को। क्या लड़के ब्रो भाई, इनको इसको नहीं पता था मैं इसके करीब पहुंची यार। ये देख संभाल कर संभाल कर चलना लड़की। निकल यहाँ से। अबे शीट आ गया से, ये मरने वाला है।
ओके ओके कल यहाँ से पागल थोड़ा दुश्मन है ना तो टूंगी पागल हट यहाँ से हट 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 हमसे लड़े हमसे है ना लड़की गुड बॉय वो प्रो खेलना लड़की टूंगड़ी है लड़की मैं ही प्रो लड़की और मैं बनने वाला मटका पिटका ओके भागो यहाँ से दोस्त हेडशॉट ये मारा बंदे को हम जीत गए और मैंने क्या प्रो किया गाइस कितना मजा आया यार जीतने में लेट्स गो अगला है अरे एक और बार यार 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 फिर से यार आगे शॉटगन वेपन नहीं सॉरी इजी स्पीयर ग्रेनेड मेरा फेवरेट काम भी तो चीज़ ही डबल जंप करने के लिए गाइस यार तो आज के लिए आई गेस इतना ही मैं यूज़ ही नहीं करता था लेकिन आज यूज़ करूँगा पहली बार कि भाई कितने दिन हो गए मैंने बिल्कुल भी यूज़ ही नहीं किया होगा और सोच रहे हो भाई तेरे पास यूज़ ही नहीं है लेकिन नहीं मेरे पास यूज़ ही है यार ये देखो मेरे पास यूज़ ही है बट मैं यूज़ नहीं करता मैं ज़्यादातर रिवॉल्वर फ्लेयर गन डैगर्स नहीं तो शॉर्टी नहीं तो स्प्रे यूज़ करता हूँ हैंड गन तो भाई एक बार भी यूज़ नहीं किया जब मैं पहली बार खेल रहा था तभी यूज़ किया मैंने ऊज़ी और हैंड गन ये बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया अभी तक मैंने इसमें से मैंने ग्रेनेड वो ग्रेनेड और फ्लैश गन दुनिया का सबसे बढ़िया गन पर ये भी अच्छा है ये ना जंप मारने के लिए अच्छी गन है अच्छी बॉम्ब है इसमें जो गन मैं बताऊँ तो मैं अभी तक यूज़ नहीं कर रहा वो है बर्शाइकर से क्या इसको एक बार टेस्ट करूँगा ना मैं इतनी घटिया काम करेंगे तो देखो स्नाइपर क्या मस्त काम करती है स्नाइपर भाई 50 हेल्थ खाती है आज हेडशॉट मारते हो आरपीजी से 1 इंडोर का आरपीजी होगा ही इसलिए मैं बोलता हूँ गाइस आप लोग किसके साथ भी खेलोगे ना नूबड़े के साथ आप आरपीजी वाला ही बनना C4G 19 लेवल से लेकर 40 लेवल उससे भी आगे उतने लोगों से आपको मिलेगा पासेस में भाई मैं क्लेम भी नहीं करता अगर मेरे पास 2 और हो गए तो चलो यहाँ पर पासेस में खत्म जाए तुम्हें को एक मिलेगा इसके आगे गए तो एक और मिलेगा 25 राउंड्स खेलने पड़ेंगे इसके लिए स्टूडियो लाइट मिलेगा मेरे को स्पीयर का मैं तो बाद में स्किन के पे बाय करूंगा गाइस आज बहुत कुछ guys, bye bye.